अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कहाँ हो एग्जाम से गाड़ी क्यों नहीं? अक्सर वो यार, आपकी पार्टी तो 9 बजे थी, अभी तो 7 बजे हैं। हाँ तो हम दोनों ने वेलकम करना है ना। अच्छा तो आ जाओ ना, हम साथ में कर लेंगे। तुम्हें तो पता है मैं अकेली हूँ घर में। चलो ठीक है, मैं ऐसा करती हूँ, मैं अभी नहा के आ जाती हूँ, ठीक है? तो हाँ थोड़ा सा जल्दी कर लो। ठीक है, मैं आई। ठीक है। ओके बाय। ओके। कॉल करती हूँ जाके। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, खलील प्लम्बर बात कर रहे हैं? जी बताइए। जी क्या आप अभी फ़ौरन से हमारे घर पे आ सकते हैं? क्यों मैडम, क्या मसला हो गया? जी मेरे वॉशरूम का ना पानी बंद हो गया, और प्लीज़ आप, अगर आपके पास टाइम है तो प्लीज़ जल्दी से आके मैं पानी का मसला हल कर दें। चलो मैडम, मैं तो बिजी हूँ, ऐसा करता हूँ, मैं ना एक लड़का भेज रहा हूँ, वो आके आपका नल सीधा कर देगा, सारा पानी शानी चला देगा, टेंशन नहीं लेनी।
चलो ठीक है, जल्दी भेज दें ज़रा, मुझे थोड़ा जल्दी है। चलो ठीक है, मैं तो भेज रहा हूँ। ओके, थैंक यू। बैग रख दे वहाँ पे। आ जाए। जी मैडम, मुझे खलील प्लम्बर शॉप से लिया गया, आपके घर का वॉशरूम का ना पानी बंद हो गया। हाँ जी, मैंने बुलाया, चलें आप